232 वाल्मीकि आश्रम में आके राघव ने निज शीश झुकाके नमस्कार किया उसे ऐसा सभ्य सुजन करते हैं जैसा मुनिवर ने वो हर्षित भारी उनको पूजा विधि अनुसारी स्वागत करते बहुत ही लेते कुशल क्षेम होकर तब सारा दिया ऋषि ने उन्हें उतारा बोले मुनि श्री राम तुम्हारे प्रेत ज्ञात मुझे है प्यारे बसो यहाँ जैसे सुख मानो भूतल यह अपना सब जानो बोले राम मनोरथ मेरा करके निहारा उसने अपना भाई प्यारा राम कथन से बल्ली गड़ाई परण कुटी लखन ने बनाई खिड़की छप्पर सब थे भाते द्वार की वाड़ दृढ़ दिखलाते राम ने देख हर्ष मनाया लक्ष्मण का बल यश गुण गाया शांति विधान बताई राघव ने वे सर्व कराई स्नान जाप कर होम रचाया मंगल नाम राम राम उसमें चरु बलिदान चढ़ाया मंगल नाम राम राम मंगल पद श्री मुख से गाते मंगल नाम राम राम विधि पूर्वक सब शकुन मनाते
पूरण सभी के प्रभु प्यारे हैं, सच्चे सुशील शुभ सुंदर सरस स्नेह के शुचि सागर, सजते सतेज सम सूर्य सभ्य सरदार भारे हैं, धर्म दर धीर धारी पूरा ध्रुव सूत्र की है, पुरंदर है सुधीमति में धर्म अवतार धारे हैं, मनोमोहक मधुर मूर्ति महामोहन महामीठे, मुनि मंडल मिले गुणी पर सभी जाते बारे हैं, राम श्री राम श्री राम श्री राम, राम श्री राम श्री राम श्री राम, चित्रकूट पर बसल गुराई हर्षित हुए सिया सहभाई, माल्यवती में प्रातः नहाते संध्या साधन कर सुख पाते, मधुगंधा मोहक वन माला लेते निरख सुहर्ष निराला, मुनि जन संगति में वे जाते वार्ता करते मन बहलाते, करते भ्रमण सहित सिया के होते कथन कलाप ही आके, भेद भाव सब भूल जिया के वह हर्षित थी संग पिया के, निरख सरित सलीला अमलासी झलमल जल लीला कमलासी, उर्मी माला चल चपलासी जल चर चाल सुचारु कलासी, बंतरु बेल लता हरियाली नव पल्लव कोंपल की लाली, कुसुम कुंज कली अलि दल वाली पत्रल कोमल डाल सुडाली, पाते मोद मिले सम्मन संगी देख बनी बहु रंग बिरंगी, कहते राम सिए बन राय सुंदर सोहे सजी सजाई, मृदुल घास पात मन मोहे महा मधुर तरु माला सोहे, शैल शिला शोभे शुचि ऐसे शोभाशाली स्वर्गों जैसे, चित्रकूट की वरवन राजी चारु रूप लिए है विराजी, सुंदर सोहे वेणु माल भूमि बनी है शोभाशाल, रज तरंग तर शोभा देते अरुण वरण है मन हर लेते, निरको पंछी चित्रित नान मिलजुल गाते मोहक गाना, युगल सारंग फिरते त्यों ही अमरपुरी में सुर सुर जोही, बंजर पशु है अधिक सुहात मिले परस्पर मोद मनाते, चित्रकूट शुचि चारु सुहाना विचित्र रूप मन चित्त लुभान, सुर वन सम है सुंदर सारा भारत का सुभाग प्यारा, शचि शक्र जो सुर सदनों में सिया राम क्यों घने वनों में, राम श्री राम श्री राम श्री राम, निरख परखते मन बहलाते मन संगति में भी वे जाते, कुटिया आंगन शुचि क्यारे बनी वाटिका शोभित भार, शाक पात कंद मूल खेती विकसित क्यारी कुसुमों से, कदली कुंज घने थे नीले फल अन्न शुभ भोज रसील, चरवण करते हरिन बनीले बारा सिंगे मोर सुजीले, मुनि बालक जन से कर क्रीड़ा कभी न पाते वे भय पीड़, बैठ जुगाली करती गाये फिरती अजावी दाए बाएं, कुटी द्वार लीपे पुत दीखे स्वच्छ शुचि सुर सदन सरी, श्रुति श्लोक शुक में ना गाते स्वागत शब्द से मन हर जा, सिया राम जा मुनि संगों में विविध विषय वर्णन भंगों में, श्रुति ज्ञान के सब अंगों में तर्क न्याय के बहु व्यंगों में, राम श्री राम श्री राम श्री राम, मिलजुल सार सरस सर साते मुनि मंडल मन को मधुराते, विनीत भाव भूरी दर्शाते अनुपम प्रेम सुपूर बहाते, समृति श्रुति के अवतरणों से सरल मर्ममय उदाहरणों से, विषम विवेचन पर करणों से उक्ति युक्ति के आभरणों से, शब्द सरित के अवसरणों से वाणी वर्णन के करणों से, कोमल कथन कला विलसाते राघव थे आनंद मनाते, राम
लक्ष्मण सीता सहित ही मन में रहे विराज।
हर्षित निर्भय सर्वथा, उनके मनोविचार विमल शांत है उच्चतर, किंचित नहीं है विकार उनके मानस देश में। झुककर बारंबार कहा उन्होंने था मुझे, मेरा कह नमस्कार कुशल पिता को पूछियो, माताओं को मान देना मेरी ओर से, तीनों मुझे समान चरण वंदना स्थान है। सीता बहुत विनीत नमस्कार करती तुम्हें, सासों को सप्रीत कही उसने सुवंदना, लक्ष्मण बलयुत वीर सेवा करता नित्य है, नमस्कार वह धीर कहता था तुम सर्व को, आदि अंत तक सूत वर्णन करता ही गया, अपना सिमर सपूत राजा मूर्छा से गिरा। कौशल्या तब सुनये कहानी, नयनों से बरसाती पानी, बोली पति को देती पीड़ा, जिस पर थी कटु काल कुपीड़ा, भूप विख्यात हो सत्यवादी, ना हो कलह कर और विवादी, सब गुण गण होते भी स्वामी, पुत्र तजा क्यों जग में नामी, कैसे तरुणी सीता भामा, सहती है वन दुखड़े वामा, मृदु शैया पर सोने वाली, रहे तृण पर सब रातें काली, स्वादु रसीले भोजन खाती, षटरस युत जो भोग लगाती, कड़वे कसैले पत्ते भाजी, खा रही है वन में विराजी, गीत सरस में जो प्रवीणा, सुनती सितार वादन वीणा, सिंह गर्जना सुन कर कैसे जिए सहेगी दुर्दिन ऐसे, तूने तजा क्यों पुत्र प्यारा, जो था मेरा एक सहारा, जो वह वर्ष बिता कर पूरे आवे तद बिना चिंता चूरे, भरत ने जो पद वर्षों भोगा, राघव चित्त न उस पर होगा, लेगा वस्तु कैसे पराई, खाई नहीं वह पर की खाई, जैसे झूठन विप्र न खाते, उचिष्ठ यज्ञ रचे न जाते, बचे पदार्थ की बलि देना, यजन दोष है सिर पर लेना, त्यों जो भूमि भरत ने भोगी, राम वृति ना उस पर होगी, पर भुक्त पद वह ना लेगा, झूठन व्रत सब ही तज देगा, असुरों से जो जाए न जीता, वह विचरे वन में सह सीता, जिसके बल की धाक पड़ी है, उसकी चरिया कैसी कड़ी है, भूतल भस्म करे जो सारा, वीर धीर कभी नहीं हारा, मच्छ बच्चों को खाता ज्यों ही, राम पिता ने मारा त्यों ही, रानी की सुन दारुण वाणी, राजा की काया थर रानी, लंबे सांस बहुत वे लेते, अचेत रहे चिर तक ना चेते, चेतनता जब उनमें आई, चित्त शक्ति उनकी चमकाई, कर्म किया अपना था जो ही, स्मरण हुआ उन्हें तब सोई, बोले वे देवी है सच्चाई, अति दया तुझ में है भलाई, ऊंच नीच जग की तू जाने, धर्म कर्म सुकृत पहचाने, सती सदा पति को सुख देती, वह विपद में भाग है लेती, जो बातें तूने कह डारी, सतियों का यह धर्म न प्यारी, हाथ जोड़ विनती है मेरी, इसमें समझ न शोभा तेरी, पति वचन यह सुन सयानी, हो गई तभी पानी पानी, पति अंजलि निज शीश लगाती, पश्चाताप से पीड़ा पाती, बोली बोली देव क्षमा कर देना, मन में मेरे वचन न लेना, अन्याय मुझसे हो पाया, जो आपको मैंने सताया, देव सत्यवादी हो भारे, धर्म धुरा हो मेरे प्यारे, शोक ने मेरी मति बिगाड़ी, बुद्धि चेतना
एक कुमारी बुद्धि सुमति को बहुत बिगाड़े। नदी वेगवत जब बढ़ जावे धर्म कर्म सब दूर बहावे। शोक हता की बहुत बुराई क्षमा करो मेरे सुखदाई। सुत वियोग सहा ना जाता इससे मस्तक है चकराता। रानी मति को देख ठिकाने सुख संतोष भूपने माने। ऐसे बातें करते आई दिशा निराशा साथ न लाई। रात छठी में भूप वियोगी हुआ सचेत यथा हो योगी। रात्रि बीत रही थी आधी भूपति तज कर मानस व्याधि। शुभ वेद्या शब्द वेदनी सिद्ध बनाने काज। वन में जाता रात को मैं सब सज कर साज। वर्षा काल था एकदा जब जल थल थे एक। हरण यूत चीते बहुत फिरते सिंह अनेक। वन सरब थे हरे भरे बड़े हुए थे घास। नहीं दिवस में दीखते वन पशु फिरते पास। एक रात को मैं तदा थाम धनुष वर बाण। सरयू तट की वनी में कटा धनुष को तान। गर्जन करते सिंह थे गूंज रहे नद तीर। दौड़े फिरते जीव थे नाना क्षेत्र शरीर।
वन वैसे थे भागते कवि शशक श्रीगाल फड़ फटकाते फूकते बड़े विषैले व्याल हस्ती रहे थे दौड़ तब उल्लू रहे थे बोल मीढ़क मोद भरे सब करते अधिक किलो नद तट पर तब था खड़ा मैं सब ले हथियार सीध बांध कर दबक कर करने को प्रहार सुना नाद मैंने तभी डब डब का उसका जल में समझा हस्ती में सूंड रहा है डांग शब्द सीध पर सर तुरत मैंने मारा तान आहा नाद सुना तभी मैंने अपने कान मानव वाणी मान कर मैं खेदित धर ध्यान सुनता था तब वचन ये किसने मारा वान जल भरते इस काल में मेरी की क्यों घात हनन तपस निर्वैर का कहा कर्म उत्पात किसका बिगाड़ा है कुछ कौन किया अपराध जिससे मैं मारा गया वनी मुनि निरपराध दंड न देता हो कभी जो तज वैर विरोध उस मुझको मारा गया कर वृथा ही क्रोध बल कल मेरे वस्त्र है चरम जटा को धार क्या मिलेगा उसको तो ऐसे मुझको मार अपने हनन का शोक ना मुझको है लवलेश बूढ़े मम माता पिता सहेंगे अधिक कलेश मुझे मरावे जान कर त्यागेंगे निज प्राण एक बार से तीन को मार गया यह मान ऐसी सुनकर तापस वाणी मेरी काया सब कंपानी ऐसा मैं मन में घबराया धस्त से धनुष वाण गिराया पीछे चल कर धीरे धीरे देखा मैंने सरयू तीर लहू लुहान पड़ा गर्राता था वह अंतिम सांस बिताता जटा उसकी बिखड़ी पड़ी थी नसे उसकी उखड़ी पड़ी थी धूल से धूल रुधिर से लत पथ भारा बना हुआ था तस तन सारा बड़ा बड़ा था नदी किनारे तापस ने यह वचन उचारे हे राजन मैं हूँ वनवासी शांत एकांत स्थान निवासी मात पिता मेरे हैं प्यासे वन में बहुत समीप यहाँ से उन्हें जाकर जल था पिलाना इसलिए हुआ मेरा आना वे दोनों हैं नयन विहीन मुझ पर निर्भय उनके जीन सेवक हूँ मैं उनका प्यारा रात दिवस का सच्चा सहारा बाट देखते होंगे मेरी दुखित होंगे होते देरी उनको तो ये ज्ञात नहीं है उनका सुन क्यों पड़ा यही है आए हैं असमर्थ में ऐसे जाने तो भी आवे कैसे मुझे मार तूने वे मारे नयन शक्ति बल ही न बेचारे मेरा मरना सुन कर दोई व्याकुल तड़प मरेंगे सोई देखो ये पग डंडी जाती
कुटिया तक जावे बल खाती। ये घड़ा भरा ले जाना, पहले पानी उन्हें पिलाना, पीछे भेद सर्व बतलाना, अपना दोष क्षमा करवाना। पर पहले यह वाण निकालो, बहुत वेदना तन की टालो, श्रवण की सुन कर सब बातें, मेरी उछल पड़ी सब आते, कर लाघव से बहुत बचाते, सहज सुगम सीखी च लगाते, बल से मैंने वाण निकाला, रक्त बहा तब जो पतनाला, उसी समय उसने तन त्यागा, आत्मा उसका तन से भागा, मैंने तब वह घड़ा उठाया, कांपता मैं कुटी पर आया, सुने शब्द मैंने तब जाते, वे तापस थे अति बिलखाते, सुत सौम्य क्यों देर लगाई, अति है प्यासी तेरी माई, मोहमयी है तेरी माता, उससे वियोग सहाना जाता, वह पढ़ कर गद गद है रोती, पुत्र पुत्र कह व्याकुल होती, कभी पिता ने तुझे चिढ़ाया, कह कर परुष हो जो सताया, पर माँ है सुत मीठी तेरी, उससे बोलो तो एक बेरी, रूठ गए हो कहिए क्यों ही, चुप चाप क्यों आज हो योई, रूठे नहीं कभी वनवासी, क्रोध बने ना हो ना उदासी, नयन हीन अति दीन तुम्हारे, जा रहे कहाँ कौन सहारे, तुम हो जीवन प्राण हमारे, हम अधीन है पुत्र तुम्हारे, एक बार तो मुख से बोलो, बात तात कह अमृत घोलो, मैंने कलश स्पर्श कराया, उन्होंने कर पीछे हटाया, बोले वे सुने बिना वाणी, हम पिएंगे नहीं ये पानी, उसी काल मैंने दुखदाई घटना उनको सर्व सुनाई, कहा जानिए मुझे हत्यारा, जिसने तापस को है मारा, दया करो निज विरद विचारो, क्षमा करो मुझको अब तारो, बोले हमें वहां ले जाओ, मरे पड़े सुत को दिखलाओ, ये सुनकर मैं उनको लाया, जहां पड़ी थी उसकी काया, राम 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 राम, सुत तन को छू दोनों रोते, वे गिरे अति मोचित होते, बार बार थे लिपटे जाते, तन को छूते कंठ लगाते, कहते अभी ना बेटा जाना, हमको नहीं अनाथ बनाना, तुम बिन कौन कहेगा माता, वंदन चरण करेगा आता, कौन उठेगा प्रातः गाता, वेद श्रुति के शब्द सुनाता, कौन आएगा चरण दबाने, सरयू पर जावे गन लाने, राम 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 राम, कंद मूल कौन हमें देगा, सार हमारी कैसे लेगा, कौन पिता कह कर अति प्यारा, गले लगेगा पुत्र हमारा, सुत नहीं अब जा तू अकेला, सभी चलेंगे कल की मेला, हमें संग यमपुर को जाते, तुम ले चलो प्रेम दिखलाते, उत्तम गति वह हो सुत तेरी, जो मिले तपस्या घनेरी, सत्कर्मी जिस गति को जाते, शूरवीर जिस पद को पाते, राम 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 राम,
राम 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 राम। अनन समर में हो पद जोई, मिले तुझे भी वर पद सोई। ओम यजन जो बहुत रचाते, दान पुण्य के कर्म कमाते। एक पतिव्रति गति जैसी, पावे तुझे मिले भी वैसी। देव यान से बेटा जाना, काट कर्म का ताना बाना। दुखिया ऐसे व्याकुल होते, पीड़ित बहुत बिलखते रोते। बहुत वचन वे कह दे ऐसे, प्राण रहित हुए उसी जैसे। उत्तर क्रिया करके सारी, मैंने दुख पाया अति भारी। आज मुझे सिमरन है होता, वह पाप है मुझे डुबोता। करनी समझो फली मुरानी, मम जीवन की करती हानि। सुत वियोग में जैसे वेदो, मैं भी मरूंगा दुखित हो तो। राम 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 राम। राम वियोग वेदना भारी, अब तो देवी न जाए सहारी। प्राण देह से निसर रहे हैं, नाम रूप सब बिसर रहे हैं। दे दीपक बुझा है जाता, इंद्रियों में तेज नहीं आता। पैर हुए हैं मेरे सोने, जीवन अंश हुए हैं होने। डूब रही है मेरी नाड़ी, दिल ने अपनी चाल बिगाड़ी। अचेतन काया हुई जाती, ठंडी सर्व हुई मम छाती। राम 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 राम। सांस उखड़ कर निकला जाए, दिखे मुझको अगली राहे। हाय राम प्यारे सुत मेरे, अब कब होंगे दर्शन तेरे। धन्य वे जो जन जिएंगे, राघव दर्शन सुधा पिएंगे। करके सुखित कर्म कमाए, राम सखा होंगे सुखदाई। मैं तो जा रहा हूँ अभागी, पावन परम पुत्र का त्यागी। भूपन अंत राम पुकारे, तन त्याग वे स्वर्ग से धारे। राम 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 राम। प्राण पक्षी जब भूप के तन पिंजर को त्याग, सुर पद को सीधे गए सुत वियोग में भाग। कौशल्या सुमित्रा ने तब छूकर भूप शरीर, देखा जीवन रहित वे शीतल जो है मनी। आहा कर वे रो उठी ऊंचे सुर के साथ, कहती देव कहाँ गए हमको छोड़ अनाथ। सुनकर दोनों का तभी होता बहुत विलाप, राजभवन में उस समय गया रुदन वह व्याप। नर नारी सब भवन के करते आरतनाद, शोकाकुल था दीखता मंदिर सहित विशाल। वर्षा ऋतु में जो गिरी, झरे नीर समता। त्यों बहते जन नयन थे अनवरत एक सार। सूर्य उदय होते समय पुरजन पद सब स्थान विस्तृत हुआ वृत्त वैत विद्युत वेग समान। शोक सरव में छा गया, सब जन हुए उदास।
सोने बनपुर घर सब ओ जयराज निवास। हुई शोक की घोषणा दश दिश सब ही देश, गाढ़ अंधेरा था तब छा रहा सहित कलेश। कुमार कोई था नहीं वहाँ पास उसका, उत्तर क्रिया जो करे ले राज संभाल। इससे चिंतित बहुत हो सचिव संग हो ए, राजकाज में लग गया तन में सहित विवे। राजा का शव तेल में रखा गया विधि संग, जिससे वह बिगड़े नहीं तजे ना अपना रंग। मंत्री मंडल निपुण ने सोच विचार विधान, राजगुरु वशिष्ठ को सौंपा पद प्रधान। राजकाज चलते सभी नीति नियम अनुसार, भरत को लाने का तब होने लगा विचार। सिद्धार्थ आदि सचिव को बोले गुरुवर आप, जाओ लाओ भरत को अति शीघ्र चुपचाप। सजित सुदृढ़ अति भले अश्व बहु वेगवान, अस्त्र शस्त्र सब संग लो पथ था सब सामान। सचिव पुरोहित ओर से पूछ कुशल सब क्षेम, भेद न देना कुछ उसे पूरा रख करने। देना मेरी ओर से उसको ये संदेश, आओ शीघ्र हो यथा समझो ये आदेश। यहाँ आवश्यक है यति बहुत बड़ा ही काम, आओ तुरंत इसलिए तुम तज सभी विश्राम। करके सम्मति सचिव सभी निज घर में आकर, लिए पाथे संग शस्त्र ले अश्व सजाकर, लेकर धन का कोश सैनिक वीर मंगवाकर, चले वेग के साथ वायुवत वेग बढ़ा। अपर ताल शुभ देश लांघते हुए अग्रसर नदी मालिनी, लांग देश सब सुंदर बढ़। हस्तिनापुर सो निकट गए गंगा को, बेतर जनपद शुभ पाचाल देखते बड़े सरित। गुरु जंगल को लांग में बढ़ते जा रहे थे, इक्षुमति हुए पार वेग बढ़ा रहे थे। हुए विपाशा पार पश्चिम को आ रहे थे, घुड़सवार गुड़वान सदश्व दौड़ा रहे। शालमली नद लांग देखते जनपद भार, कैकई राज सुदेश बीच वे सचिव पधार। नगर गिरी ब्रज धाम शोभता जैसे तारे, रात को उसमें जा उन्होंने लिए उतार। जिस रात्रि को दूतपुर में पहुंच गए थे, उसी रात को भरत को स्वप्न देख रहे। पितृरूप को निरख विचिंतित सो रहे थे, स्वप्न बीच को मार अति दुखिया हो रहे। मलिन रूप में भूप उसने तब तो निहारा, तेल में लतपत था जिसका देवी सार। रक चंदन में लिप्त वह हो रहा था मारा, रहा तेल में डूब बिना तब और सहार। इत्यादिक सब देख अति उसने उसको पाया, प्रात सभा में जा सखा को सर्व सुना। सचिव संग उस काल सभा में था ही आया, राजा को कर बिने उन्होंने बहुत बड़ा। भरत को आदर दे कुशल के शब्द उच्चारे, भरत ने पूछा क्या कुशल है पिता हमार। योग क्षेम से कहो है तो रघुराज प्यारे, लक्ष्मण भ्राता माते रहते क्या सुख स्थान। दोनों कर को बांध उन्होंने कहा तभी, आपका मुख सुवर्ण कहरा कुशल सभी। सुनिए ये संदेश हमें गुरु दिया जमी, उनके वचन है ये आओ तुरंत अभी। है आवश्यक काम इससे शीघ्र आइए, यथ संभव ना आप पथ में देर लगाए। जैसे हो वे यहाँ तुरंत ही पहुँच जाइए, ये संदेश निर्देश पा
बातें ही उठ जाए। सुनकर सब संदेश भरत नाना पे आए, बहुत विनय के साथ मस्तक उसने नवाए। कहां आऊंगा फिर सु अवसर उत्तम पाए, अब दो अनुमति देव रहा गुरुदेव बुलाए। उसने मस्तक सुंग भरत को कंठ लगा कर कहा, जाओ सौम्य मिलू गुरुजन को जा। दशरथ को कह कुशल राम को प्रेम दिखाकर, गण को कुछ यहाँ का कुशल बता। करना अपने काम आना फिर भी समय पर, वहां से उठकर वह गया निज नाना के घर। मिले उसे उपहार शाल कंबल बहुतर्थ, मिले उसे उपहार शाल कंबल बहुवर्तर। भूषण हाथी अश्व श्वान भी सुंदर शुजव, होकर विदा विनीत निकल वह अंतःपुर से। मित्र सुजन को मिला लगाकर अपने उर्स, लिए शत्रुघ्न संग सच कर वस्तु प्रचुर से। चला इंद्र जो जाए निकला समूह सुर से, चला वह निजपुर को लिए बहु सज्जित सेना। हुआ सुदामा पार फिर नदहादिनी बह, उतरा शत्रुघ्न नदी तज कर बीच में रहना। उतरा सरस्वती सरित काट बंद माया नहीं, यमुना गंगा पार वे करता आ रहा था। अन्य नदी नद लांग अति दौड़ा जा रहा, वन पर्वत संभाग लांग सभी धा रहा था। अवतपुरी पर लक्ष्य वे एक जमा रहा, ऐसे पद सब लांग अयोध्या देख दूर से। बोला सारथ कह नगर क्यों हीन शूर से, शोक दे बहु उद्यान नष्ट हुए किस क्रूर से। उछल पछल क्यों आज न युवक जन जल पूर से, फिरते यान न आज बाहर बहु झंझना दे। रथ झालर के साथ आज नहीं चम चमान, वेगवान बहु अश्व मिले नहीं हिन नहीं ना दे। हाथी मिलते नहीं बाहर झूमन जान, सज कर सब सिंगार फिरती रह दिनारियां। वेश विभूषा साथो जो के सर क्यार, तज तज सजे अपार फेरे पति संग प्यारियां। कहो सारते आज किसने सभी निवार, सुंदर सजे सुडौल न फिरते युवक निराले। कोमल कुंचित केश काले सज गुंगराल, सिर पर धारे मुकुट कान में कुंडल डाले। शूर वीर अति धीर फिरे न अयोध्या वार, धनुष बाण को थाम न दिखे योद्धे जाते। खड़ग बांध सज शस्त्र फिरे न अश्व दुड़ा, चलते सैनिक संग मिले न भूमि कपा दे। बाकी मूछ कमान न ताने कहीं दिखा, सुने सभी उद्यान कहिए किसने बनाए। वाटिका बाग किसने उजाड़ दिखाए, सब पथ मार्ग राज किसने तोड़ मिटाए। राग रंग सुर गीत कैसे किसने उठाए, किसने शोभा नष्ट कर दी मुझे बताइए। क्यों बनाइए दृश्य कहकर सब समझ आए, विद्वावत है पुरी क्यों ये भेद दिखाइए। बाग बने शमशान है क्यों ये बतलाई, करदा बहु विषाद पुर में लाया भरत रथ। उसने देखे सभी सुने पण पत माप, दुख कलेश तब शोक गया मन उसके कोम। बहुत पूछा तब भी किया ना किसने तोमर, अधमुख चलता वह गया वह राज महल में। सुन सान था सर्व कभी जो चहल पहल, हर्षहीन थे दीन जो जन रहत टहल में। उसका बिगड़ा चित्त डूबा दिल बहुधैल में, मात महल में नहीं उसने भूप को पाए। वो चिंता में चूर चित उसका घबराए, अस्त व्यस्त सभी देख कलेजा मुख को आया। माने पहले नहीं उसे कुछ भेद बताए, का कह कही ने कुशल है तेरे नाना। मात भ्रात ममता ते कैसे है ये बता, बोला वे है जननी सुख है सब में समाना। अश्वहस्ती धन रत्न सभी ने पीछे आन, सात दिवस में दौड़ बिना विश्राम लिए ही आया हूँ मैं। मात रात दिन एक किए, खान पान पर ध्यान कभी ना कुछ भी दिए ही। सम विषम स्थल लांग आया हूँ जी जिए ही। मुझे कहो तो मात सुना क्यों ये सुधर है, सब शोभा का दाम भूप पेता कहाँ पर। निपना दिखे यहाँ मुझे पहला अवसर है, करु दर्शन में जहाँ जहाँ वे उत्तम नर है। लोभ मोह की खान बोली वह सुत को वचन, भूप प्राण अवसान जानो सुत है हो गया। सुनकर उनका काल भरत बहुत व्याकुल, सकाल वह संभाल रोते अपने आप को। मुख पर कपड़ा डाल रोता वह भू पर गिरा, वो सचेत चुप तत्काल। उसने पूछा फिर उसे क्या हुआ उन्हें रोग, जननी कहो विस्तार से। राघव करते शोक होंगे अब किस स्थान पर, बड़ा बंधु मम प्रात पूज्य पिता सम है वह।
कर धार। लक्ष्मण सीता राम है हुआ बहुत वह भीत, मन बसना सुन राम का कर्म किया विपरीत। उसने है क्या यह कहो लिया विप्र धन छीन, क्या जन निर अपराधी को किया प्राण से हीन। वापर नारी है लगी इनमें से वह दोष, कहिए उसने जो किया राम निर्मल निर्दोष। भेजा वन में क्यों गया राजवंश के पूत, यह कर्म करते नहीं सूर्य वंश सुपूत। कुल कलंकित नहीं करे बोली वह तात, राम ने कुछ अपराध ना किया न कोई उत्पात। सुन कारण वनवास का उसने कथा निशेष, कह उसको अभिषेक की वर कर कोप विशेष। जैसे मांगे कह दिया लखन सिया सह राम, वन को जाते देख कर भूपति सब पलियाम। दुर्बल होते ही गए वे करते अतिशोक, रामचंद्र पुकारते अंत गए परलोक। अब सब तेरा राज है करिए शासन आप, निष्कंटक बना सर्वथा बिना राम बाप। तू तो राजा है सही पितृ देह करता, मिलकर ही सब सचिव से करे न कोई डाह। ऐसे शासन कीजिए सुन सब वचन अति दुखदाई, भरत की मति बुद्धि चकराई। सिर पग तक वह कांपा ऐसे पीपल पत्र पवन से, जैसे बोला वह अति पीड़ा माता तूने पाप किया है। माता राजवंश की रीति बिगाड़ी, राजधर्म की रीति सनातन यह चल आई। पावे पद ज्येष्ठ जो भाई, इस पर क्षत्रिय सर्व हठीले, रहते कभी न होते ढीले। रामासन पर पैर टिकाना पाप कर है, मैंने माना जब तक है यह जीवन मेरा। मनोरथ तेरा राजा पद मुझे नहीं भाता, पीछे लाऊंगा मैं भाता। उसे राज सिंहासन देके
इसके मत से मन बन जाने, भूल जावे वह विद्या सारी, पापी जन का दास कहावे, बुद्धि भली वह कभी न पावे, वह बने उस पाप का भागी, जो पाता है धृत्य त्यागी, लेकर काम न वेतन देवे, तथा पाप को वह जन लेवे, उसी पाप का हो वह भोगी, जिसने दीवन की मति होगी, दोनों संध्या में जो सोता, उसे पाप है जो भी होता, पावे पाप ही जन वैसा, दिया जिसने मत बनी जैसा, जिसने भ्राता बनी बनाया, उसको मिले न सुख मन भाया, जिन्होंने षड्यंत्र रचाया, राघव को वन में बैठाया, पावे पाप बहुत बेभारा, जो पाता गोपाल हत्यारा, लगे पाप वृद्ध को मारे, होता जो अमला संहारे, पाप वही उसके सिर आए, जिसने रघुपति वन भिजवाए, न्याय से कर शासन द्रोही, उसे मार कर पातक मोहे, ले गए कर प्रजा न बचाए, डाकू दुर्भिक्ष नहीं मिटाए, लगे पाप भी जो उसको ही, पाप वही पावे जन सोही, जिसकी सम्मति से रघुराई, वन में गए सिया सह भाई, आग लगाए खेत जलाए, जन को विष देवे दिलवाए, माने दूषित करे कराए, ऐसा अधम पाप जो पाए, जो पाप पाता दुराचारी, चोर दस्यु पर संपत हारी, पाप वही पावे वही भारी, जिसने वन भेजे सुखकारी, जाति मित्र का जो जन द्रोही, धर्म विरोधी जो जन मोही, सती पत्नी को जो नर त्यागे, उस अधम को पाप जो लागे, पाप वही मेरा विरोधी, धर्महीन जो जन वह क्रोधी, उच्च गति को वह ना जावे, अधम नीच वह जन कहलावे, ऐसे उसे विश्वास दिलाते, भरत अचेत हुए थे जाते, भूमि पर तब गिरावे त्यों ही, महल कलश भूजल से जो ही, बोली वह सुत शत दे लेते, दारुण दुख मुझे हो देते, बेटा तुम सागंध लगाओ, रोकर मुझको नहीं सताओ, निश्चय है मन शुद्ध तुम्हारा, पुत्र तू है राम प्यारा, राम वियोग में मन मत वाली, बात न जानो क्या कह डाले, मेरे कथन पर मन न लाना, पहले कहा जो वह बुलाना, उसे गोद ले कंठ लगा दी, बहती उसको शांत बनाती, वेदना सहित अति दुखदाई, भरत रात्रि में बिताए, रात समय वशिष्ठ जी बोले, स्वस्थ राज पुत्र तू बोले, उत्तर कर्म करो सब पूरे, शांत धीर वीर मन शूर, तहा क्रिया की विधि रचाओ, रथी शव के लिए बनवाओ, भरत समीप पुरोहित आए, सब उन्होंने विधान दिखाए, वस्त्र पुष्प से शिविका ऐसी, सजी लगी सूर्य रथ जैसी, शिविका लिए
शक्ति